तो जमे और आ गया। अरे ये हाथ निकाल, ये देख, ये हाथ नीचे रखो। ये क्या है यार? ओ फ्रीक चौकसी, ये क्या पकाएगा देखिए। लेकिन स्लो जाएगा। अरे तू देखते रे बस, देखते जा, लिख ले रहा हूँ यार। एस्टन मार्टिन, फरारी भी था। चोरी ना कौन ये लास्ट ईयर चले रे। ओ आवाज के पीछे इंडिया का ये वो देख यार। अरे ये भी लास्ट उसका बेटा तो बद्दी स्टोरी आपको जो सामने खड़े इसको ठोका है फरारी। तो ध्यान दे मितेश, ठीक है। चला ये नहीं भगाएगा। अरे लोगों ने ये लेकिन चला ये एवेंजर क्या है? नंबर अरे नंबर ही आगे लोग अरे लोटस है, लोटस। वाह ये फैमिली लेके जरा ये साइड हो। अरे ये देख मर्सिडीज SL30। पीछे थोड़ा पीछे अरे ये पिक भी नहीं आ रहा साला इसका पूरा, इतनी बड़ी है। अरे यार वो धनेश यार खत्म आई मसेला रो। ये क्या पकाएगा? ये तो देख कलर पीछे से दिख रही थी। धनेश पीछे हो ना थोड़ा और। हाँ लेना। अरे जाने दे, चल भी नहीं गाड़ी, क्या बोलेंगे इनको? पार्टी लेना, पार्टी का वर इसको जल्दी क्या था भाई? अरे इधर स्लो। अरे गाइस है।
हेलो गाड़ी तो देखिए हाँ ट्रांजिट मळी था हाँ मळी अरे तेरा भैया करना कब है यार जी क्लास इसमें अपना कितना 10 आता था ना विराट का फिर अकेले लाइफ से 10 निकालता था वो SL के 55 क्या कर दिया ये लोग ने अजिंक्य नाही केला अजिंक्य होता हाँ ऐसे था उसका गिफ्ट का शादी का गिफ्ट है ना गाड़ी वो